उसकी चुन्नी सीने से एक पल को सरकी थी, उसकी चुन्नी सीने से एक पल को सरकी थी, मोहब्बत थी पाक मेरी तभी निगाह नीची थी। तो एक गज़ल है, गज़ल शुरू करता हूँ मैं, कि अंधेरे कमरे में बैठकर सुकून मिलेगा, अंधेरे कमरे में बैठकर सुकून मिलेगा, तुझे फिर से अगर चाहा तो मेरा उसूल मरेगा, और तुझे फिर से अगर चाहा तो मेरा उसूल मरेगा, जो पहले किया तू वो बारंबार करेगा, मैं तेरे साथ हंसा तो मुझे फिर उदास करेगा, मैंने एक उम्र खर्ची है तुझ पर, जा यहाँ से तू क्या मेरा हिसाब भरेगा। और मेरा सुकून छीनने वाले तू कब तक हंसेगा, मेरा सुकून छीनने वाले तू कब तक हंसेगा, मुझे किश्तों पे मारने वाले तू भी रोज मरेगा। रिश्ते टिकते हैं यहाँ औरों को दिखाने को, रिश्ते टिकते हैं यहाँ औरों को दिखाने को, गमों ने बदनाम किया है इसमें खाने को, मैं चाहकर भी इनकार ना कर सका, मैं चाहकर भी इनकार ना कर सका, उसने बोला ही ऐसे लहजे में छोड़ के जाने को। अब तेरा जिक्र भी शायद ही छेड़ूं कभी, तेरी बातें लायक नहीं किसी को बताने को, हाथ बढ़ाती है दुनिया मेरी दिक्कतों में, हाथ बढ़ाती है दुनिया मेरी दिक्कतों में, बाद में सब आ जाते हैं एहसान जताने को। और संस्कारों ने जीभ काट कर रख दी मेरी, संस्कारों ने जीभ काट कर रख दी मेरी, फिर कलम बैसाखी बनी जबान चलाने को। चलिए तो आखिरी गज़ल मेरी, कि एक अधूरा सा कोई कलाम नज़र आता है, एक अधूरा सा कोई कलाम नज़र आता है, किताब पर जब अपना नाम नज़र आता है, किताब पर जब अपना नाम नज़र आता है, कुछ तो खोया होगा उस पागल ने वहाँ, कुछ तो खोया होगा उस पागल ने वहाँ, वो उस बेंच पर हर शाम नज़र आता है। और मेरी मक्कारी मुझे इस कदर ले डूबी कि मुझे अब हर कोई बेईमान नज़र आता है। बहुत शुक्रिया, बड़े प्यार से सुन रहे हो आप सब, कि एक गली जो अपने पन का एहसास दिलाती थी कभी, एक गली जो अपने पन का एहसास दिलाती थी कभी, आज वहाँ हर कोई अनजान नज़र आता है। शोहरत को समझ बैठा था मैं मंजिल, शोहरत को समझ बैठा था मैं मंजिल, पर आँख खुली तो शमशान नज़र आता है। एक नया घर लिया था एक शख्स ने किसी ज़माने में, एक नया घर लिया था एक शख्स ने किसी ज़माने में, आज वो घर महज एक मकान नज़र आता है। चलिए तो बहुत शुक्रिया आप सबका सुनने के लिए। जाने से पहले मैं एक शेर कहना चाहूँगा कि आप सबके लिए ये शेर, कि आया था एक शख्स महफिल में तबाह होकर, आया था एक शख्स महफिल में तबाह होकर, सुनने वाले जिंदा कर गए उसे वाह वाह कहकर। थैंक यू।